तीसरे गाने सुनते हैं। स्टॉप। तो जो मुंह बंद करके जो आवाज निकलती है, ये आवाज जो निकलती है, ये आवाज कैसे भी गाने के फॉर्म में निकले या सिंपली आवाज निकालें या ओम जब बोलते हैं ओम, इसे बोलते हैं हमिंग। हमिंग हमिंग करने के लिए जब सांसें आप छोड़ते हैं तभी आवाज निकलती है, जब मुंह बंद होता है तभी आवाज निकलती है। कुछ भी गुनगुना रहे हैं तब भी आवाज निकल रही है, किसी से बात करेंगे और मुंह बंद रहे और सांस छोड़ेंगे, आपको समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोल रहा हूं, लेकिन जो जब आपका मुंह बंद होता है, सांस जब निकलती है, उस वक्त जब आवाज जो निकलती है इसे बोलते हैं हमिंग। जब ये हमिंग होती है उस वक्त क्योंकि एक वाइब्रेशन हो रहा है उसमें, तो वो जो वाइब्रेशन हो रहा है उस वाइब्रेशन से साइनस से वॉशिंग पाउडर नाइट्रिक ऑक्साइड छलकता है और उस वाइब्रेशन से ये जोर से हिलता है, और ऐसा होने से आपके जो पूरे लंग की क्लीनिंग इंक्लूडिंग रेस्पिरेटरी ट्रैक वो बड़ी तेजी से होती है। कितनी तेजी से होती है इसके लिए जो रिसर्च पेपर है उसको देखते हैं।